नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका मैं स्वागत करता हूं। और मैं आज आपको होम्योपैथिक के अंदर कई बीमारियों के टिप्स एक साथ दूंगा, जो एक हमारे जिगरी मित्र हैं। उन्होंने मुझको कहा कि तो नए काम में मैं देर नहीं करता, ये टिप्स होम्योपैथिक की भी दूंगा और दमा खांसी एलर्जी की भी टिप्स दूंगा। उसके पहले मैं एक छोटा सा अनुरोध करता हूँ। वो ये करता हूँ कि देखो, मैं करीब करीब रोज एक वीडियो दवाई का जरूर देता हूँ, चाहे वो होम्योपैथिक हो चाहे वो आयुर्वेदिक हो। और जितने वीडियो मैंने दिए हैं, जितने कम समय में किसी ने भी नहीं दिए। अब जो बड़े बड़े होम्योपैथिक डॉक्टर जिनके सब्सक्राइब खूब हो गए हैं, बैठे वो आराम कर रहे हैं, तो अब वो क्या दें? क्योंकि होम्योपैथिक में 300-400 दवाइयां हैं जो वो सब दे चुके, बता चुके। तो अब वो क्या दें? तो कोई तो घरेलू पे आ गया है और कोई विटामिन पे आ गया है, कोई क्या, इस तरह वो कभी कभी, ताकि मैदान में दिखते रहें, वो दे रहे हैं। मेरा जो सब्जेक्ट है वो बहुत लंबा सब्जेक्ट है। मैं कोई बड़बोल नहीं बोल रहा हूँ। मैंने ये जो बाल हैं धूप में सफेद नहीं किए हैं। कल परसों मेरे को एक मेरे फैन ने, हालांकि मैंने उसे लताड़ दिया। देखो, मैं कभी गलत बात नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं कोई की बात जो बेकार होती है सुनना पसंद नहीं करता। अगर कोई मुझको गाली देगा तो मैं भी गाली दूंगा, और जो मुझ पे फूल फेंकेगा तो मैं उसके ऊपर उससे भी बड़ा फूल फेंकूंगा, उसका स्वागत करूंगा। मैं महात्मा गांधी नहीं कि इस गाल पे थप्पड़ मार दी, क्या बेटा इस पे भी मार दे, नहीं। मैं हनुमान भक्त हूं, मैं कोई से डरता नहीं हूं। और ये जो कल के परसों के जो लोंडे गलत कमेंट्स कर देते हैं, तो इनको खरी खोटी सुनाने में मैं कमी नहीं रखूंगा, चाहे कोई भी बात क्यों ना हो। तो एक ने कमेंट्स में लिखा कि आपका चैनल दवाइयाँ बताने का है और आप गाने हमें सुना रहे हैं। गाने तो हमें खूब सुनने को मिलते हैं। मैं भी जानता हूँ कि मान लीजिए मैं रफ़ी साहब का सुनाता हूँ या लता जी का सुनाता हूँ, तो मैं ये जानता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं हूँ। उनके सामने लोग उनका पहले सुनेंगे, मेरा क्यों सुनेंगे? इस चीज़ को मैं जानता हूँ, लेकिन मैं फिर भी क्यों गाता हूँ ये मैं आपको बताता हूँ। देखो, दिन भर मैं साफ शब्दों में, दिन भर लिंग मोटा बनाओ, पतला बनाओ, लंबा करो, ये भेजा है ना भेजा, ये चकरा जाता है। इतने व्हाट्सएप मेरे पास आते हैं, इतने फोटोज मेरे पास आते हैं लिंग की साइज के। एक ने ये लिख दिया कि मेरी हाइट 5 फुट है, तो आपने हमारे घर में झगड़ा करा दिया। तो मैंने कहा भाई, जूतों के नीचे 3-3 इंच के तले लगा लो, मैं क्या करूं? तो मैं पहला काम मेरा आपको दवाओं के बारे में जानकारी देना, और जब मेरा दिमाग थक जाता है इन्हीं एक चीज़ों से,
तो मैं अपने दिल को बहलाने के लिए कभी गज़ल गा लेता हूँ, कभी भजन गा लेता हूँ, कभी गाना गा लेता हूँ। मुझे इस बात की वो नहीं है चिंता कि लोग 10 लाइक करते हैं या 100 करते हैं या 200 करते हैं या नहीं करते हैं। मुझे इसकी चिंता नहीं, मुझे उससे सुकून मिलता है, इसलिए मैं गाता हूँ। और जो मेरे को कमेंट्स इस तरह का करते हैं कि बूढ़ा सटिया गया है, अरे सटिया तो आजकल के नौजवान गए हैं। किसी की माई ने दूध पिलाए तो आके पंजा लड़ा के देख ले, आज की तारीख के अंदर चैलेंज करता हूँ, सटिया गया है। चाहे जो ही कमेंट्स के अंदर लिख दे, घर का ही राज है उनका। तो मैं ऐसे आदमियों को नहीं बख्शता और मैं बराबर जैसा वो बोलेंगे वैसा ही मैं बोलूँगा। इसको कोई रोक नहीं सकता, मेरा कौन क्या बिगाड़ सकता है। अरे मेरे साथ जब हनुमान जी हैं तो मेरा कौन बिगाड़ सकता है, किसकी ताकत है। खैर जाने दीजिए, इन बातों को ध्यान में रखिए। इज्जत आप मुझको देंगे, मैं आपको अपनी हथेलियों पे बिठाऊंगा और आप मुझको अशब्द कहेंगे तो मैं भी आपको अशब्द कहूंगा। बस अब मैं आपको टिप्स देता हूं, इनको लिख लेवें आप। सबसे पहले होम्योपैथिक की टिप्स, उसके बाद मैं आपको दूंगा आयुर्वेदिक की टिप्स। और जो टिप्स मैं दूंगा वो बड़ी ठोस दूंगा, ऐसा नहीं कि भी ऐसे ही रास्ते में चलते ही दे दी, नहीं। देखो, बच्चा हो, युवा हो, बूढ़ा हो, बहन हो, बेटी हो, दादी हो, कोई भी हो, बिना किसी वजह के अचानक अगर कान के अंदर दर्द तेज आता हो तो उसको बेलाडोना 200 की एक खुराक दें और 15 मिनट के अंदर ही आराम आ जाए तो एक खुराक और देकर के दवा बंद कर दें। अगर नहीं आराम आता है 2 खुराक के अंदर तो फिर ईएनटी को दिखाएं, और ही कोई मसला निकल सकता है। तो कान का दर्द की ये टिप्स मैंने आपको दी। जिन बहन बेटियों को गर्भावस्था में या बिना किसी वजह से या पेट की खराबी से जीभ मिचलाता है, मिचली जिसे बोलते हैं, मितली भी बोलते हैं, मिचली भी बोलते हैं, न तो उल्टी होती है न कुछ होता है, जीभ मिचलाता है, तो इपिका 200 की या 30 की 1 या 2 खुराक आधे घंटे के अंदर से दें, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लिख लो इसको। जीभ मिचलाना बंद हो जाएगा। अब मैं जो कई लोग जिनकी सर्जरी हो जाती है कोई ना कोई चीज़ की, जैसे प्रोस्टेट की या टॉन्सिल की या कोई भी शरीर में फोड़ा फुंसी, उसकी अगर सर्जरी हो जाती है और उसके बाद में भी डॉक्टर की दवा देने के बाद में भी अगर उसको दर्द बना रहता है तो वो डॉक्टर की दवा के साथ में हाइपेरिकम 200 की 3 खुराक तो 10-10 मिनट के अंदर दें और उसके बाद 1 हफ्ता तक रोजाना सुबह शाम या दिन में 3 बार दें, तो सर्जरी की वजह से जो दर्द है वो भागता बनेगा। कई रोगी
एसिडिटी को लेकर के परेशान होते हैं, उन्हें डॉक्टर एसिडिटी की जो एलोपैथिक दवा है जिसका नाम है ओमेज 20, मैं देखो मेरा कोई एलोपैथिक से वो नहीं है, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि एसिडिटी के अंदर ओमेज 20 खाली पेट एक गोली लेने से एसिडिटी में आराम हो जाता है। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको लेनी है, ये मेरे को जानकारी है, कई वर्षों से हैं, लेकिन ये मेरा सब्जेक्ट नहीं। तो जिन लोगों को इस तरह की एसिडिटी की प्रॉब्लम है, वो परेशान हैं, ओमेज या डाइवोल या डाइजिन खाते खाते थक गए हैं, उन लोगों को कार्सिनोसिन 1000 की सिर्फ एक खुराक लेनी चाहिए। कार्सिनोसिन कैंसर का नोसोड है, लेकिन वो कैंसर का नोसोड होने से कोई मतलब नहीं, वो कई रोगों को ठीक करता है। एक खुराक सिर्फ, दूसरी खुराक न लें। कार्सिनोसिन 1000 में एक खुराक लेके इंतजार करें, भगवान चाहेगा तो उनकी एसिडिटी खत्म हो जाएगी। अब कई ऐसे जख्म होते हैं, जख्म जो ठीक ही नहीं होते, चाहे डायबिटीज के कारण हो या चाहे और किसी कारण से क्यों न हो। तो इसके लिए एक कॉम्बिनेशन में बताता हूँ। कैलेंडुला का मदर टिंचर इक्विल लेवें, इक्विल कैलेंडुला का मदर टिंचर आप तो यूँ मान लीजिए कि 5 ml कैलेंडुला मदर टिंचर, हाइड्रा स्टिस मदर टिंचर 5 ग्राम, इचिनेसिया मदर टिंचर 5 ग्राम, इन तीनों मदर टिंचर को बराबर मात्रा में मिला लें और मिलाने के बाद 1-2 चम्मच गर्म पानी इसके अंदर आप डाल दें और उसके बाद उसमें जो पट्टी आती है जख्मों को ऊपर लगाने की जालीदार, उसको डुबो करके यूं रख करके और ये आप बैंडेज करते रहें, तो आप ये देखिए कि इतना जल्दी जख्म ठीक होगा जिसकी कोई मिसाल नहीं। अब अगली जो टिप्स है, अगर आपके मुंह से या किसी के मुंह से बदबू आती है तो मार्कसोल 200 पोटेंसी की सिर्फ एक खुराक लेके देखें, फायदा मिल जाए तो हफ्ते भर बाद एक खुराक और ले। अगला टिप्स देखिए, ये सब्जेक्ट लेडीज डॉक्टर का है, आप नहीं करें, मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन लेडीज डॉक्टर का है। अगर गर्भ का बच्चा हरकत न कर रहा हो तो कोलोफाइलम 30 का एक खुराक देकर के देखिए, और अगर गर्भ का बच्चा टेढ़ा हो गया है तो पल्साटिला 200 की सिर्फ एक खुराक देकर के ट्राई करें, और अगर डिलीवरी की समय झूठा दर्द हो रहा हो तो कोलोफाइलम 30 की एक खुराक देकर के देखें। अगर कोई मरीज, हाँ ये मैंने 3 दवाइयाँ बताई है, लेकिन जहाँ तक हो लेडीज डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि कभी कभी ऐसा हो जाता है कि कोई चीज़ कुदरती होनी है, आपने दवाई दी है तो उसके अभिभावक कहेंगे कि इनकी दवाई देने के बाद ये कुछ हो गया, तो जहाँ तक हो लेडी डॉक्टर को ही दिखाए। हाँ,
अगली टिप्स, कोई अगर डिप्रेशन में चला गया है, टेंशन में चला गया, स्ट्रेस में चला गया और उसे मौत का भय लगता है, मैं कहीं मर न जाऊं। डिप्रेशन का ये एक खास लक्षण होता है मृत्यु भय। तो मृत्यु भय और मृत्यु भय की वजह से वो आदमी अपनी वसीयत भी कर चुका हो कि मैं कल मर न जाऊं, जो मेरे पास कुछ है किसको देना है, किसको लेना है, वसीयत तक कर देता है मृत्यु भय के डर की वजह से, मेरा प्राण किस वक्त न निकल जाए। ऐसे जो रोगी हैं डिप्रेशन के, उनको एकोनाइट सीएम यानी कि 1,00,000 पोटेंसी की, देखिए ऐसे रोगी को और कोई बीमारी न होनी चाहिए सिवाय ये डिप्रेशन के, ये मैं पहले बोल देता हूँ। तो एकोनाइट सीएम यानी कि 1,00,000 की सिर्फ एक खुराक देवें, वो 15 मिनट के अंदर ही हंसने लग जाएगा, उसका मृत्यु भय खत्म हो जाएगा और भगवान चाहेगा तो वो बहुत अच्छी जिंदगानी जिएगा। कोई डॉक्टर आपको अगर कहे कि सीएम 1,00,000 शक्ति बहुत ज़्यादा होती है, तो उसे आप कहिए कि रोगी सिर्फ डिप्रेशन का है और कोई बीमारी नहीं है, तो वो डॉक्टर आपकी बात मान लेगा। और अगर वो ये कहे कि आप सीएम नहीं दे करके 10,000 ही दे दीजिए, तो आप उसकी बात मान लें, 10,000 भी दे दें। और कोई डॉक्टर अड़ जाए होम्योपैथी का, आप दवा लेने जाएंगे कि 1,000 ही बहुत होती है, तो आप 1,000 ही दे दें, वो भी काम करेंगे। अब मैं आपको, कई ऐसे रोगी भी होते हैं कि उनका मन करता है कोई ना कोई परेशानी की वजह से कि हम आत्महत्या कर लें तो ठीक। कोई बीमारी से परेशान, कोई घर गृहस्थी से परेशान, कोई किसी टेंशन से परेशान। लेकिन अगर उनके दिल में ये ख्याल पैदा हो जाता है कि आत्महत्या कर लें तो ठीक, तो उनके लिए जो दवा है ओरम मेटेलिकम, जो अपना सोना होता है, इससे बनी है। 1,000 की एक खुराक दें, उसके विचार बदल जाएंगे। वो फिर मरने की बात नहीं करेगा, वो जीने की बात करेगा। 15 दिन बाद फिर एक खुराक दे दें, 15 दिन बाद फिर एक खुराक दे दें, 1,000 में बस। जरूरत नहीं हो उसके मन से आत्महत्या करने के जो विचार हैं उनको जाना ही पड़ेगा। इस तरह की कोई व्यवस्था आयुर्वेद में या दूसरी चिकित्सा पद्धति में आपको नहीं मिलेगी। अब मैं आपको जो टिप्स दे रहा हूँ वो ये है कि अगर किसी लड़की के साथ फ्रॉड हुआ हो, या कोई बहुत प्यारा बिछड़ गया हो, या मोहब्बत बीच में कट गई, समझ गए ना आप मेरी बात, प्रेम टूट गया हो, प्रेमी ने धोखा दे दिया हो, इस तरह का आघात दिल पे लग जाता है और वो मायूस रहती है, तो उसको इग्नेशिया 1,000 की खुराक दें। वो ये सब भूल जाएगी और वो ये कहेगी ठीक है, हो गया जो हो गया, कोई खास बात नहीं।
15 दिन बाद फिर एक खुराक इग्नेशिया 1000 की दे। इस तरह के पेशेंट आपको बहुत मिलेंगे जो प्रेम में निराश होते हैं, वो लड़की हो चाहे लड़का हो। इग्नेशिया इस तरह की दवाई है जो दिल पे चोट खाए हुए हैं, जो शायरी करते हैं, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। जो मोहब्बत करने वाले हैं वो अपने माशूका के पास जाते हैं बातचीत करने के लिए, और वो अपने बालों के अंदर कंघी कर रही है, श्रृंगार कर रही है, लेकिन प्रेमी इतना इंतजार नहीं कर सकता। तो केल सेगल ने अपनी गजल में गाया है, आहें को चाहिए एक उम्र असरे होने तक, आहें को चाहिए, ये गालिब साहब की गजल। एक उम्र असरे होने तक कौन जीता है, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक, कौन जीता। यानी कि मैं इतना इंतजार नहीं कर सकता कि तेरे बाल कब खुलते हैं या कब बंद होते हैं। तो ये इस तरह आशिकी में जो जिनका दिल टूट गया हो तो इग्नेशिया 1000 की खुराक लें, और अगर ये रोग पुराना हो गया हो, एक तो ताज़ा हुआ हो तो इग्नेशिया लीजिए, अगर रोग पुराना हो गया तो नेट्रम म्यूर 200 सुबह शाम 11 दिन लें, समस्या खत्म। कोई फिर न कोई प्रेमी याद आएगा न प्रेमिका याद आएगी, आप अपने ख्यालों में मस्त हो जाएंगे। अगर कीड़े लगे हुए सड़े दांत में दर्द हो रहा हो तो क्रियोजोट 200 दिन में 3 खुराक 5 दिन दें, दर्द गायब हो जाएगा। हार्ट अटैक के रोगी को, जो रोगी पहले से हार्ट पेशेंट हैं, बाईपास हो चुकी है, स्टेंट लग चुके हैं, अथवा ये कुछ भी नहीं है फिर भी जिनका हार्ट कमजोर है और उनके मन में ये रहता है कि अपना हार्ट का बाईपास हुआ है, कहीं अपन कुछ हो न जाए, बाईपास की अवधि खत्म नहीं हो जाए। आजकल मुझे बड़ा मन के अंदर दुख है, हालांकि किसी का कोई पता नहीं है इस जिंदगी के अंदर। 30-30 साल के 25-25 साल के नौजवान अटैक से मर जाते हैं। इससे बड़ी और क्या विडंबना हो सकती है। अब भगवान भी दयालु नहीं तो मैं क्या करूं बताओ। ये सब खान पान गलत होने की वजह से होता है, और इस उम्र के अंदर कोई दर्द फर्द आता है या कोई इशारा हार्ट करता है तो सब उसको टाल देते हैं कि उम्र देखते हैं, और इतना वक्त भी नहीं देता अटैक की वो हॉस्पिटलाइज हो जाए, फौरन मर जाते हैं। ये रोज हम अखबारों में और इनमें सुनते हैं और देखते हैं। पहले ऐसे नहीं हुआ करता था इतना जल्दी। ये सब ईश्वर की लीला है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हार्ट अटैक जिनको आ चुका है और जिनके मन में ये रहता है कि और ना आ जाए,
अथवा जिनको आ चुका है, स्टेंट लग चुका है, बाईपास हो चुकी है, और उनको हार्ट की साइड के अंदर या छाती के बीच में, चाहे वो वायु से दर्द हो, चाहे गैस्ट्रिक हो, चाहे किसी वजह से, और उनके मन में अगर ये भय व्याप्त हो गया है कि अब चले, अब मरे, तो उन लोगों को क्या लेना चाहिए? उन लोगों को अपने घर के अंदर एकोनाइट का मदर टिंचर रखना चाहिए, चाहे इंडियन हो चाहे जर्मनी हो। अगर ऐसे थोड़ा सा में मन के अंदर ख्याल पैदा होता है तो एकोनाइट मदर टिंचर का सिर्फ आधे कप पानी में 5 बूंद, इससे अधिक नहीं, तुरंत लें। उसके मन के अंदर से चला जाएगा डर। और अगर किसी को अटैक आ ही चुका है और कोई साधन नहीं है, जल्दी हॉस्पिटल पहुंचने के लिए साधन नहीं है, और आपके पास अगर एकोनाइट मदर टिंचर है तो उसको 5-5 बूंद 1-1 घंटे में, आधी घंटे में देते रहें। वो मरेगा नहीं, हॉस्पिटलाइज हो जाएगा, उसकी जान बच जाएगी। इतनी बेहतरीन दवा है ये एकोनाइट का मदर टिंचर। वैसे इसकी 2 बूंद की खुराक होती है, जहां मैंने 5 बूंद बोल दी। हम बोल सकते हैं, हमें अनुभव है इस चीज का। तो ये कितनी कीमती दवा है। अरे सबको घरों में तकलीफ होती है, आपके क्या लगेंगे? एक शीशी अपने घर में एकोनाइट नेपलेस का मदर टिंचर, उस पर लिख दीजिए इमरजेंसी। इस तरह की बहन बेटियों को या लड़कों को या भाइयों को या बुड्ढों को जिनकी बाईपास हो चुकी, न हो चुकी, जो भी कुछ है, तो ये हार्ट अटैक से भी बचाती है और हार्ट अटैक होने के भय से भी आपकी रक्षा करती है। ऐसे समय के अंदर आयुर्वेद में क्या है? तो आयुर्वेदाचार्य यही कहेंगे कि स्वर्ण भस्म थोड़ी सी 2 चावल के बराबर रखते ही अटैक निकल जाएगा। लेकिन वो स्वर्ण भस्म में है ही नहीं, वो केवल भस्म है। क्या निकल जाएगा? रोगी के प्राण निकल जाएंगे। इसलिए एकोनाइट नेपलेस के मदर टिंचर में कोई बेईमानी नहीं, वो प्योर जाएगी। हाँ, अब मैं आपको अगर फिर वही दिल आया हूँ, बंदा परवर थाम लो जिगर, बन के प्यार में आया हूँ आपके हुजूर, फिर वही दिल आया हूँ। तो सेक्स के मामले में आपने होम्योपैथिक की कई दवाइयाँ ली, कहीं और। अब आपको क्या करना है? अगर आप सेक्स के मामले में बहुत डाउन हो गए हैं, बहुत कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तो एक खास दवा है सेलिनियम। आप कहेंगे हमने सेलिनियम का बहुत प्रयोग किया, कोई काम नहीं करती। मुझे मालूम है आप ये बात कहेंगे, लेकिन आपको सेलिनियम सीएम यानी कि 1 लाख पोटेंसी की एक खुराक लेने, और 5-7 दिन इंतजार करके देखना आपकी सेक्स पावर बढ़ती है। तो जब तक आपकी सेक्स पावर बढ़ी रहेगी, जब तक आप इस खुराक को रिपीट ना करें, और 10-12 दिन बाद आपको फिर एहसास होया कि कमजोरी आ रही है, तो एक खुराक और ले सकते हैं।
एक चीज का ध्यान रखें, इसको लेने वाला को, वो रोगी हाई ब्लड प्रेशर का अगर है तो संभल के लें, हार्ट का है तो संभल कर लें, किडनी का है तो संभल कर लें, और एकदम निरोग है तो उसको कुछ देखना ही नहीं, ले लें। सेलेनियम 1000 लेने से सेक्स संबंधी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, कमजोरी दूर हो जाएगी। अब अगला जो टिप्स है, अगर शरीर में कहीं सूजन हो रही हो और वो कहीं दवाओं से ठीक नहीं होती है तो मेडोरिनम 200 की एक खुराक, 15 मिनट बाद और एक खुराक और बंद कर दें। उसके बाद सूजन देखेंगे कि कम हो जाएगी। अगर किसी परिवार में टीबी का इतिहास मिलता है और उस परिवार के अंदर किसी को खांसी हो गई है और वो 1 हफ्ते के बाद भी ठीक नहीं हो रही है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, और अगर ये इतिहास मिलता है कि दादा को या पिता को या भाई को या परदादा को टीबी हुई है, तो ट्यूबरकुलिनम 1000 में एक खुराक लें। ट्यूबरकुलिनम न ले पाए तो बेसिलिनम 1000 में सिर्फ एक खुराक लें। इससे क्या होगा, एक तो खांसी खत्म हो जाएगी और कभी जिंदगी में टीबी नहीं होगी। अब मैं अगली जो टिप्स देता हूं कि कभी कभी क्या होता है कि एकाएक बहुत खुशी का समाचार मिलता है। देखो, सब कुछ होता है भाई, कोई लॉटरी भी खुल गई या कोई कमाई एकदम से बहुत अधिक हो गई, खुशी का समाचार, या बच्चे की शादी नहीं हो रही है, सगाई नहीं हो रही है, वो हो गई, या लड़के की सगाई नहीं हो रही है, वो हो गई। ये जो खुशी के समाचार एकाएक जिनको मिलते हैं तो उनकी धड़कन बढ़ जाती है, वो खुशी अंदर जो है ना समाती नहीं है और नींद भी नहीं आती। तो इस तरह की कोई बात अगर होती है तो इसकी दवा है कॉफी या कूड़ा, जो कॉफी से बनती है। इसकी 200 की एक खुराक लेते ही है जो मन शांत हो जाएगा और आदमी नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा कि बहुत अच्छा हुआ, अपने बच्चे की सगाई हो गई, बहुत अच्छा हुआ, 2 रुपए की कमाई हो गई। वो एक तरह की उद्विग्नता जो पैदा होती है खुशी से, देखो ज्यादा उद्विग्नता भी पैदा नहीं होनी चाहिए, और घाटा लग जाए, नुकसान हो जाए तो ज्यादा घबराना भी नहीं चाहिए। दोनों ही स्थिति में रोग पैदा शरीर के अंदर होते हैं। अब मैं आपको कई रोगी अपने मन में बहुत खुश रहते हैं, वो नींद भी आती है। हाँ, अगर किसी को फ्रैक्चर हो जाता है तो उसको कैलकरियाकार 1,00,000 पोटेंसी में देना चाहिए। फ्रैक्चर के अंदर जल्दी हड्डी जुड़ जाती है, क्योंकि कैलकरियाकार कैल्शियम से ही बनी है, चूने से ही बनी है या जो भी है। तो 1,00,000 पोटेंसी में दें, ये साथ में ध्यान रखें और कोई नाजुक रोग न हो। तो ये देने से रोगी की तकलीफ कम हो जाएगी, और इसके साथ के अंदर कैलकरिया फ्लोर 30 पोटेंसी और कैलकरिया फोस 6 अक्स पोटेंसी, दोनों को मिला करके दिन में 3 बार 15-20 दिन तक दें।
फ्रैक्चर ठीक हो जाएगा। तो ये टिप्स मैंने आपको होम्योपैथिक के दिए। अब मैं आपको एक एलर्जी का या जुखाम या दमा का इसका टिप्स देता हूँ। देखो, इसके अंदर मैं श्योर नहीं हूँ, क्योंकि ये दवाइयाँ बाजार में फार्मेसी की लेनी पड़ेगी। अगर अच्छी फार्मेसी की है और दवा में पूरा माल डाला है तो रोगी ठीक होगा, नहीं तो नहीं होगा। टिप्स है वो मैं देता हूँ। देखिए, श्वास कुठार रस 10 ग्राम। एलर्जी और दमा श्वास जिनको है, श्वास कुठार रस 10 ग्राम, प्रवाल पिष्टी 5 ग्राम, अब्रक भस्म 5 ग्राम, लक्ष्मी विलास रस 20 ग्राम, शीतोफलादी 25 ग्राम, तिरकटु चूर्ण 10 ग्राम, संजीवनी वट्टी 10 ग्राम, टंकण भस्म 5 ग्राम। मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ। श्वास कुठार रस 10 ग्राम, प्रवाल पिष्टी 5 ग्राम, अब्रक भस्म 5 ग्राम, लक्ष्मी विलास रस या महालक्ष्मी विलास रस 20 ग्राम, शीतोफलादी 25 ग्राम, त्रिकुटा चूर्ण 10 ग्राम और संजीवनी वट्टी 10 ग्राम और टंकण भस्म 5 ग्राम। इनका पाउडर बना करके एक जीव कर लें। 2 ग्राम सुबह नाश्ते के बाद और 2 ग्राम में शाम को खाना खाने के बाद शहद के साथ चाटें 15 दिन। तो ये विशेष करके तो एलर्जी और दमा वाले की है ये दवा, इस चीज़ का ध्यान रखें। फिर भी इसके अंदर पुरानी खांसी अगर हो गई है तो उनको आराम मिलेगा। और ये नुस्खा थोड़ा महंगा है, तो आप अपने वैद्य की देखरेख के अंदर लें। इसके साथ में जो दमा का पेशेंट है वो अगर ये नुस्खा ले रहा है तो उसको इस नुस्खे के साथ में कनकासव और वासा अरिष्ट। कनकासव, कनक बोलते हैं सोने को, कनक बोलते हैं धतूरा जो होता है, इसको संस्कृत में कनक बोलते हैं। इससे जो आसव बनता है धतूरे से, वो कोई साइड इफेक्ट नहीं होता उसका, उसको कनकासव बोलते हैं। तो कनकासव का बोतल बहुत सस्ती मिलेगी आपको, 100-150 रुपये के अंदर। तो एक तो कनकासव की बोतल ले आवें, एक वासा अरिष्ट, वासा बोलते हैं अड़ूसे को, एक उसकी बोतल ले आएं। तो 2-2 ढक्कन है, जो जितनी दवा है उतना ही पानी मिला करके गरम खाना खाने के बाद इसको दोनों समय लें तो दमा ठीक होगा और एलर्जी ठीक होगी, फेफड़े मजबूत होंगे। और जिनको एलर्जी है वास्तव में बहुत लंबे समय से, तो हमदर्द की लें या कोई भी यूनानी फार्मेसी के लें। नजली बोल करके एक दवा आती है, नजली, जिनको नज़ला जुकाम होता है ना पुराना, तो ये फार्मेसियाँ इस तरह का ही नाम निकाल देती है। नजली यूनानी दवा की एक बहुत अच्छी दवा है। तो नजली 6 ग्राम सुबह खाली चाय नाश्ते के पहले लें। और षड बिंदु तेल जो आयुर्वेद का है, 2 बूंद रात को सोते समय डालें। षड बिंदु तेल 2 बूंद रात को सोते समय डालें। अब मैं ये थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ, ये अपने चिकित्सक से पूछ लें कि ये 2 बूंद, जहाँ तक मेरा अनुभव कहता है, नाक में डालने का है। षड बिंदु तेल और सुप्रसिद्ध तेल है, फिर भी आप अपने वैद्य की राय से लें। ये मैंने आज आपको इतने टिप्स दिए हैं। देखो दोस्तों, मैं लगातार 40 मिनट से बोल रहा हूँ और 77 साल मेरे को लगने वाले हैं, तो कम से कम मेरे को
इतने ओछे लफ्जों से तो संबोधित न करो कि कहीं मैं आवेश में आकर के यूट्यूब छोड़ दूं। लेकिन मेरे गुरु ने कह रखा है बेटा, जो भी तेरे पास, जो भी तू समझता है, कुछ जानता है, तू सब कुछ दे के जाना, कुछ लेके न जाना। उनके ये शब्द मेरे हर वक्त कान में आते हैं तो मेरे को कुछ क्षणों को लिए तो गुस्सा आता है कि सारे बंद करो। देखो मेरे कोई कमी नहीं है, भगवान की दया से दाल रोटी की मेरी कोई कमी नहीं। मैं क्यों हूँ यूट्यूब के अंदर? एक पैसा कमाने के लालच में नहीं। आप दवा मंगाएंगे तो दवा का, ये मान लीजिए च्यवनप्राश ये मंगाएंगे तो इसका मूल्य नहीं लूंगा क्या मैं? ये बेईमानी नहीं। बेईमानी वो होती है कि आपको कोई मिलावट की चीज दे, आपके साथ धोखा करें। दोस्तों, आज की तारीख के अंदर, इतने बरसों के अंदर मेरा ये सबसे बड़ा वीडियो जो 41 मिनट और 5 सेकंड का है, आप इसको सुने तो बहुत खुशी की बात है। न सुनेंगे तो नुकसान मेरा नहीं, आप ही का होगा। और अगर आपको ये जितने टिप्स दिए हैं मैंने, अधिकतर होम्योपैथिक के, और एक दमा खांसी एलर्जी के लाखों रोगी हैं, एक उनको लाभ मिले, यही मैं श्री हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करता हूँ। आपको वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब करें, न अच्छा लगे न करें। तुम्हारी भी जय जय, हमारी भी जय जय, हम सबकी जय बोलते हैं। अरे राजी हूँ उसी में, राजी हूँ उसी में जिसमें तेरी रजा हो। और दूसरा शेर और सुना दूं, आप हंसना नहीं, कि हमें मौत भी गंवारा है, कि हमें मौत भी गंवारा है, कि वो आता नहीं आती है।